ये ऐसे लगेगा। एक ये छोड़ना है, फिर एक ये बीच में छोड़ना है, फिर एक ये यहाँ बीच में छोड़ना है, फिर एक ये बीच में छोड़नी है, फिर एक ये बीच में छोड़नी है। ठीक है, बाकी आप जैसे मर्जी एडजस्ट कर सकते हैं। बास्केट है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। एडजस्टेबल के लिए बहुत सारे होल दे रखे हैं हमने, आपको जहाँ अपना सही लगे वहाँ इसको एडजस्ट कर सकते हैं। टोटल 6 बास्केट इस बड़े वाले फ्रेम में आएगी। 6 फुट का फ्रेम है ये, 6 से 7 फुट तक एडजस्ट होगा।